गुड मॉर्निंग दोस्तों। चलो सुबह बच्चों के लिए खाना भी बना देती हूँ। आज तो ठंड बहुत ज़्यादा हो गई है, मुझे तो बहुत तेजी से ठंड लग रही है। चलो पहले कपड़े पहन के आती हूँ भाई, बहुत तेजी से ठंड लग रही है। जूते पहले पहन लेती हूँ, पैरों में मुझे ज़्यादा ही ठंड लग रही है। लो भाई मैंने जूते भी तो पहन लिए हैं। अब चलती हूँ बच्चों के लिए खाना बनाना है भाई। अब अरे तो बहुत भारी हो गए है, मुझसे तो सही से चला भी नहीं जा रहा है भाई दोस्तों। अरे तो मैं तो गिर गई। अगर वीडियो मेरी अच्छी लगती है दोस्तों लाइक कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें दोस्तों। नेक्स्ट पार्ट के लिए शेयर करें।